हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू। कैसे हैं आप सब। मेरा नाम दीपिका है और आज हम कुछ फोनिक्स साउंड पढ़ने जा रहे हैं। ये फोनिक्स साउंड्स समझना और पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है बच्चों के लिए, क्योंकि अगर हम ये एक बारी फोनिक्स सीख लेते हैं तो बच्चों के लिए इंग्लिश को बोलना, इंग्लिश को पढ़ना, वर्ड्स को ब्लेंड करना बहुत ही आसान हो जाता है। तो इसलिए उनको ये लैंग्वेज फिर ये फन लर्निंग हो जाती है। ये फोनिक्स अगर हम एक बारी सीखते हैं तो बच्चा आराम से उस रीड कर सकता है, सेंटेंसेस, वर्ड्स रीड कर सकता है और साउंड्स को, जो अल्फ़ाबेट्स की साउंड है उनको ब्लेंड कर सकता है। जो बच्चे होते हैं वो जो साउंड्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा जल्दी से रिकग्नाइज कर लेते हैं और इससे वो आसानी से इंग्लिश पढ़ सकते हैं, बोल सकते हैं। तो आज हम फोनेटिक साउंड करने जा रहे हैं। शुरू करते हैं हम इससे अल्फ़ाबेट ए से। ए फॉर एंट, ए एंट। द साउंड ऑफ ए इज ए। ए की साउंड ए है। बी फॉर बेर, ब बेर। द साउंड ऑफ बी इज ब। सी फॉर कैट, क cat. The sound of C is k. D for duck, d duck. The sound for D is d. E for elephant, e elephant. F for fish, fish. G for goat, g goat. H for horse, h horse. The sound for H is h. I for insect, I insect. J for jaguar, j jaguar. K for kangaroo, k kangaroo. L for lion, l lion. M for monkey, m monkey. N for nightingale, n nightingale. O for ostrich, o ostrich. P for parrot, p parrot. Q for quail, qu quail. R for rabbit, r rabbit. S for snake, snake. T for turtle, turtle. U for umbrella, umbrella. V for vulture, vulture. W for wolf, wolf. Now the sound of V and is V, and for the sound of W is also V. X for fox, fox. Y for yak, yak. And Z for zebra, zebra. तो ये सारी अल्फ़ाबेटिक साउंड्स थी और ये बहुत ज़रूरी होता है बच्चों के लिए सीखना, क्योंकि बच्चा इसको अगर एक बार अच्छे से सीख लेता है तो उसके लिए इंग्लिश को पढ़ना, इंग्लिश को ब्लेंड करना, उसको सब बोलना बहुत इजी हो जाता है।